ए भाई बता यार तू आईजीएल तो क्या भाई अरे बोल उधर ही रहा बंदे है। आएंगे फिर ड्रॉप फाइट होगी। एक बार ड्रॉप फाइट में फंस गए ना बेंच लूट नहीं होती सही से यार। सो सुनो एक बंदा है लास्ट में ठीक है। एक बंदा वाले हाउस पे जा मेरे मार्क पे ठीक है। ग्रीन मार्क पे जाओ फॉलो करके फटाफट जल्दी। मैं लग जा रहा हूँ। ठीक है मैं आ रहा हूँ। ठीक है ठीक है। ग्रीन पे मैं हूँ। बंदे आ रहे हैं क्या? ठीक ठीक। अरे बंदे क्यों इसका नहीं पिंग आएंगे? माचदार है हवे में बेंच टेलीपोर्ट हो रहा हूँ जल्दी। मेरी MS40 के दिखा रहा है लेकिन अटक कैसे चल रहा है मजा ही आ रहा है। इसने किल भी ऑफ कर दी मादर चोद ने। बंदा कोई दिख तो नहीं दिख रहा। रहा है क्या कोई? नहीं बंदे आ रहे हैं। नहीं देख तो नहीं रहा। मिराडो में दी मेरे को कोई नहीं दिख रहा है। कोई वाली नहीं है आ ना? रहा। तो ठीक है डन मेरे डन। को बग्गी मिले। मेरे भी मिराडो है। दोनों में उठा लो मिराडो। मैं बिल्डिंग लूट रहा हूँ। जोन खाया है मैं जा ही मोटो। रहा था उस पर, तू जा रहा था चलो उसी में। बढ़िया है। तू उठा ना उसको। पूरा जोन कट ही गया। टेंट तो जोन निकला गया फिर। ऐसे दोनों नहीं। आ जा जल्दी जल्दी। राइट से वैसे पता रोड से सीधे फटाफट जल्दी ठीक है। राइट से रोड से फटाफट। 31 बंदे हैं अपन सेंटर पकड़ते हैं वहां से ही लेंगे नहीं जल्दी आना। गैराज खुला पड़ा राइट में। रेंडर भी है। बंदे कंपाउंड पे लॉन्गोस बंदे राइट में। राइट लॉन्गोस बंदे हैं ठीक है। नीचे लॉन्गोस बंदे राइट वाले जहाँ से मैं आया हूँ। उतार के मार दिया तुम लोग। ना बाबू उतार तो ना उतारने नहीं दूंगा तुम। वहाँ पे नीचे राइट और लॉन्गोस पे बंदे थे ठीक है। आ गया सेफली आ गया ठीक है हूँ। ठीक ऊपर है। से आना चर्च के ऊपर से आना ठीक है। चर्च के रुको ऊपर मत से निकल लो निकल लो। चर्च के ऊपर से आना। रुको मत मेरा निकल लो कंपाउंड उधर फाइट से। चल रही है। मेरा कंपाउंड फाइट चल रहा है ना। मैं मारते इधर मुकवा पड़ा है। तू थोड़ा ज्यादा घेरो का मारे पीछे। हाँ रुका पड़ा मैं रुका पड़ा। अरे ऊपर भी फाइट ही बेंच चल रही क्या है। गाड़ी खुले। भाई बग्गी कैसे देख आगे रहा पीछे है भी हो रही है। हीरा। बग्गी सही है लेकिन बग्गी मिलती बहुत कम है ना। जैसे बोला उसी को लगती है। देखो यहाँ पे बंदे हैं आगे ऊपर। खतरा बा। और एक कंपाउंड पे भी बंदे हैं। आगे खतरा मारना बा। फिर उनको। ये अलग खाली लग रहा है। आगे लगा लो खाली खतरा बा। लगाओ लगाओ खाली लग रहा है लगाओ। ऊपर बंदे ऊपर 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 देखो। आगे खतरा बा। ऊपर दो ही बंदे हैं। दिखा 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 मेरे को। कंपाउंड से कंपाउंड से कंपाउंड से कंपाउंड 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 ना कंपाउंड मेरे मार्क अरे मेरे मार्क वाले कंपाउंड पे आओ। ऊपर मत जा तुम माइक ऊपर क्यों जा रहे कंपाउंड में पुश मेरे डाल मार्क रहे वाले हो, पे। पुश डाल रहे हो, उधर ही पुश डाल रहे हो। हाँ तू उधर आगे आना इधर आगे। वाले पे। Danger ahead. नीचे वाले पे आओ। हाँ हाँ अरे अरे नीचे वाले पे आ रहे हैं। कर दिया उन्होंने। फाइट होगी उनकी। और नीचे जा रहे नीचे लगाएंगे ओपन में। और दूसरी टीम करे करे पुश करे। 3 नॉके लगाओ बेंच और आज पागल हो गया मैं। लगा उस टीम के 3 लाख लैम्बो वाले के। वॉल पे ही नॉके पीछे लो। वॉल पे रुकना ठीक है। वॉल पे रुकना। और भी आता देख राज दे रहे अंदर। खत्म। अंदर ही होगा इसका बंदा रहेगा करे करे होगा। लॉन्ग हाउस में क्या एक लॉन्ग हाउस में लगती में खत्म। बड़े रोल्डर ऊपर आ जाओ गाड़ी लेके ऊपर आ जाओ फटाफट लूट के ठीक है। मैं ऊपर जा रहा हूँ। मेरे को गन चाहिए मैं गन लेके आता हूँ। करके आया। हाँ आया। पता है मैंने 3 बंदे M249 चलाओ थे। मैं कोई है क्या एलिगेशन ना आ जाए। रिकॉर्डिंग भी कर रखा भाई पूरा फुल। आओ बेंच पे एलिगेशन लगाओ तुम्हारी पे। इनका तो मामला हैंग होगा 3x से। हट ना भाई जो बस यार। एमो भर के उठा लो बेंच। एमो काम आएगी अपने। छोड़ इनकी अमल ही है रुकी है। आ जाओ ऊपर मैं लैम्बो लेके ऊपर जा रहा हूँ। शायद के में कौन उठा लेगा। अरे ऊपर आओ ना। ऊपर वाली बिल्डिंग पे इधर कोई सेंस नहीं। ऊपर वाली बिल्डिंग पे हाँ ऊपर वाले पे सेंटर है जल्दी आ जाओ। नीचे वाले पे सेंटर है। नीचे वाले पे ठीक है। नीचे वाले पे रहो गाड़ी को रख के नीचे वाले पे। Danger ahead. किधर मारा बता। Watch out! इधर ही। Danger ahead. तुम को अरे 7 बंदे आएंगे।
गाड़ी कौन है? रख दो गाड़ी, रख दो। अबे मैं गाड़ी बैठ। सही लगा रहा था यार, एकदम एग्जिट पोजीशन में, ताकि कोई सीन ना हो। इन्हें बंदों की किल ले सकते हैं यहाँ पे जाके, पेट्रोल पंप पे जाके। एक ही बंदा है। नहीं जाना है ना हम किससे। Danger ahead. यहाँ पे अपने पे जोन है, रहने दो बंदा अपने है, पे zone है। पेट्रोल पंप पे आ गई, बग्गे आ गई। सुनो सुनो, तुम में से किसके किसके पास वो यूएमपी है? कौन किसके पास यूएमपी है? देख रोटेशन, देख कैसे रोटेशन आ रही है, देख मेरा रोटेशन आ रही है। कंपाउंड पे रुक गए यहाँ पे। यहाँ से भी गाड़ी आ ही रही है। शायद Location यहाँ पे marked. इस घर में। आओ बैक का तू देखना, ठीक है? देख ठीक है, इधर साइड का देख। आगे खतरा बा। Danger ahead. सारे बंदे देख, शायद हम बता दिए उनको पहले। टायर फोड़ रहे गाड़ी के जाले। उन पे भी ठीक ठाक जोन ही है। अपना पता है जोन कौन सा? पेट्रोल पंप देख सकते हो, देख लो, और बाहर बाहर के जोन देख लो, ठीक है? वजन ओपन में। पेट्रोल पंप पे बंदे आ गए। और वो पीछे फाइट हुई बैक पे। जगह fighting मार्क हो रही कइले है। बानी। इनको जोन मत आना, राइट वाले को मार रहा है, उन पे जोन नहीं, इन पे जोन Watch नहीं। out! ऊपर ऊपर Location marked. हाँ, उसको मार रहा है, उसको मार रहा है वो। बाकी निकल रहे, ठीक है? आगे बग्गी निकल खतरा रही है। बा। है क्या वहाँ? हाँ जोन यहाँ पे तो नहीं है, नहीं है जोन एच पे अभी। एच है ऊपर है। नॉक मत लेना, ठीक है? नॉक मत लेना, जोन अपने पे ऊपर ठीक मत है। देखना कुछ। बाकी सब जगह थोड़ा ओपन जोन है, ठीक अपने है? पे है। पीछे भी चलो, देखना। ठीक है। अपने पीछे वाले पे नहीं देखो, पीछे वाले पे नहीं है। उसने आगे नॉक किया, खतरा फिर बा। देखो। फाइट हुई उधर। नॉक हुआ, इधर नॉक हुआ। इधर नॉक किया, इधर नॉक किया, इधर Danger इधर नॉक ahead. किया, इधर नॉक किया। हाँ, इधर नहीं, इधर Danger नॉक हुआ, ahead. इधर नॉक हुआ। पुश डालेंगे उसके ऊपर वो लोग। अरे पेट्रोल पंप से बंदे निकले हैं। मैंने स्प्रे कर दिया। Danger तुम ahead. उधर ध्यान दो, मैं इधर देख लूंगा। उनसे जोन है, पेट्रोल पंप पे लगा सा जोन है। नहीं नहीं, इन पे जोन नहीं। नहीं जोन नहीं भाई, उन पे एकदम सही। देखो गाड़ी उड़ी यहाँ से आ रही है। आगे खतरा बा। ये पेट्रोल पंप डाले, ठीक है? पेट्रोल पंप डाल ले, पेट्रोल पंप डाल ले, देखना फाइट होगी इनकी। तो भी फाइट हुई पेट्रोल पंप। डाल सकते हैं। करे थर्ड पार्टी। नहीं नहीं, नहीं डाल, थर्ड पार्टी आएगी अपने पास। जोन है क्यों छोड़ना, मत जा, मतलब जोन की छोड़ना अपने को। हाँ नहीं जा रहा। किल लेना, किल ले लो, घुसना मत। W टू विल इज लाइव नॉक हुआ हेड से। फिनिश कर दो, फर्स्ट पे गया टू विल नो बॉय, अरे नोबडी ने नॉक दिया हर्ष को भी। हर्ष नहीं पता नहीं। ओए ऊपर वाले बंदे वो Danger इधर ahead. टू विल डाल डेड, दे, टू विल डेड हो गए, इधर टू भी विल पुश डेड। डाल Marked दे। a location. कहां डाल रहे पुश? थर्ड पार्टी बोलोगे तो। वैसे तो गाड़ी से बग्गी से नॉक किया भाई ने। Danger ahead. देख माइक के बाहर आया। मारा उसको, किल लो मेरे, किल लो। दिख नहीं रहा, नीचे गया वो कवर में रिज गई। कवर कहां घर के अंदर है? अब तो डाल देते हैं स्लैम, बोलो। डाल ले। हाँ, डाल देते हैं उधर। तू मैं रोड डालना के नहीं साइड- है, डालना मैं नहीं रोड है। के साइड रुक के कवर दूंगा। हाँ उधर रख के कवर दो। नहीं डालना है। अरे हाँ डालना नहीं, दूर से रुक के फाइट लो। मौका नहीं मिलेगा। आगे खतरा बा। अरे अपने पे उससे ज्यादा अच्छे जोन है, उन पे एच पे जोन है, पेट्रोल पंप पे आ जाएंगे फिर बाद में। नॉक मत लेना, कुछ भी नॉक मत लेना, ठीक है? राइट से नॉक मत लेना, राइट से नॉक मत लेना। आज मैं भी उधर जा रहा हूँ, उधर ही फाइट लेते हैं, उधर ही जा रहा हूँ। जोन डेड है ना, चल बढ़िया। लास्ट है। होल्डेड होल्डेड। ये एक और। दूसरी टीम का फिर वो एक टीम होल्डेड हो गई। Help! ये आ जाओ अंदर साथ में। क्यों घुस के अंदर? दो है, एक नहीं, दो है। एक और ये लो अंदर वाला। अरे पता ही नहीं था इसका अंदर वाले को छोड़ेगा। चलो डेड। बढ़िया। ओपन स्पेस लो, सुनो ओपन में स्मोक, अरे ओपन में स्पेस लो, ठीक है? ओपन में स्मोक लो फटाफट, ओपन में स्पेस लो फटाफट आके। उधर फाइट चल रही है पेट्रोल पंप पे। अरे पेट्रोल पंप पे दो ही बंदे बचे, आ जाओ जल्दी आओ। अरे ओपन में स्पेस पकड़ो फटाफट, फिर फाइट हो रही है। अरे तीन बंदे बचे हैं, 3v3 है तुम्हारा। अरे बोल रहा ओपन स्पेस पकड़ो, उन पे जोन नहीं है। हाँ एरिया कवर कर लो ना तुम सब।
आ गया भाई, 2 सेकंड बस। संभाल। दे वो सुन 4 नंबर सॉफ्ट पे उस साइड है। हाँ। वो स्मोक हो रखन स्मोक हो रहा है उस साइड है बंदा। ठीक ठीक। हाँ वो रोड देखो के दिख उस रहा पर रोड पर देखो रे बंदा। है। चल चल लास्ट लास्ट, अरे लास्ट नहीं, नॉक दो दिया है एक रुक चल दो। एक इस पे नेड कर दो इस पे नेड कर दे। एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, देख यहाँ पे है। आगे खतरा बा। अरे सेक पे भी है। आगे खतरा बा। ये जोन से का, दूसरा भी जोन से का, लास्ट सेक वाला है, लास्ट सेक वाला है। आगे खतरा बा। मार दे किल लो किल नहीं मिली। तो डीपीएस से ये जोन से मारेगा, जोन से मारेगा, जोन से मारेगा। Danger ahead. अबे क्या कर नाइस रहा है? नाइस नाइस बाबू। नहीं मारेगा, जोन से नहीं मारेगा। Danger ahead. बग्गी लेके जा रहा है, बग्गी लेके जा रहा है ये। अरे मर गया मर जाएगा वो बोला। बहुत है। अबे उसने मेरे को We कितना are मस्त number उतारा है। 1. Awesome. डीपीएस से। We're the best. कोई ना, चलता है बाबू, चलता है। कितने किल हुए अपने? इसमें तो लॉबी की गेंड ही मार दी हमने तो। कहाँ गया हमारी भाई, कम के। मारे तो ठीक ठाक तो मारे हैं। 4 3 3 7। 7 9 11। चलो यूट्यूब की क्लिप तो निकल गई।